चमकदार धूप के नीचे जंगल जीवन से स्पंदित होता है। अदृश्य जीवों की एक सिम्फनी। एक विशाल जामुन का पेड़ दृश्य पर हावी है, जिसकी प्राचीन शाखाएं आकाश की ओर पंजे मार रही हैं। पेड़ के मुकुट पर मोजो, एक शरारती बंदर, अपने हरे भरे राज्य का सर्वेक्षण करता है। उसकी चंचल आंखों से धूप चमकती है, क्योंकि वह अपने अगले साहसिक कार्य की योजना बनाता है। हवा कीड़े मकोड़ों की भिन भिनाहट से गूंजती है, जो मोजो के मौन चिंतन की पृष्ठभूमि है। वह इस वृक्ष संबंधी क्षेत्र का स्वामी है, हरे भरे संसार में एक छोटा सा राजा। तेज धूप में मोजो हवा में उछलता है, चंचल आसानी से एक मजबूत शाखा को पकड़ता है। वह आसानी से बेरी के पेड़ से झूलता है। साफ आसमान के खिलाफ एक आनंदमय सिलहूट उनकी मधुर गायकी हवा में भर जाती है। हर नोट में शरारत और आनंद का संकेत होता है। कलाबाजी के साथ मोजो अपनी हरकतों को करता है, जिससे आसपास हर कोई हंसता और मुस्कुराता है। पेड़ की शाखाएं धीरे धीरे झूम रही हैं, मानो मोजो के खुशमिजाज प्रदर्शन में शामिल हो रही हों। धूप पत्तियों से छनकर आती है, चंचल छायाएं डालती हैं, जो मोजो की उत्साही गतिविधियों के साथ नृत्य करती हैं। धूप में पके जामुन अपनी यात्रा शुरू करते हैं, प्रत्येक लदे हुए शाखाओं से गिरने वाला एक छोटा सा गहना। एक एक करके जामुन गिरते हैं, जमीन को जीवंत रंग से रंगते हैं। मोजो के चेहरे पर बच्चों जैसी हैरानी छा जाती है, क्योंकि वह जामुन के पेड़ को देखता है। वाह, आज जामुन बरस रहे हैं, मोजो ने कहा। उसकी आवाज खुशी से भरी हुई थी। एक जामुन के पेड़ के जीवंत चंदवा के नीचे धूप पत्तियों को रंग देती है, जो प्रकाश और छाया का एक मोज़ेक बनाती है। मोजो फुर्तीली फुर्ती के साथ एक शाखा से दूसरी शाखा पर छलांग लगाता है। हरे भरे पृष्ठभूमि के खिलाफ गति का धुंधलापन। उसकी उत्सुक आंखें पके जामुन के खजाने को देखती हैं, हर एक प्रकृति की कला का गहना। फुर्तीली उंगलियों से वह सबसे रसीले जामुन तोड़ता है। उनकी मीठी खुशबू हवा में भर जाती है। उसका थैला फूलने लगता है, जो बेरी के पेड़ के उदार प्रसाद का प्रमाण है। प्रत्येक बेरी आगे की यात्रा के लिए सावधानीपूर्वक एकत्र किए गए पोषण और आनंद का वादा है। एक जामुन के पेड़ के जीवंत छत्र के नीचे चीकू खरगोश ऊपर की ओर देखता है। उसकी आंखें प्रत्याशा से चमक रही हैं। उसकी आवाज गूंजती है, हवा में एक चंचल मांग, अरे मोजो, कुछ जामुन भी नीचे गिराओ, हमें भी खाने दो। धूप पत्तियों से छनकर आती है, जमीन पर बिखर जाती है, जहां चीकू खरगोश इंतजार करता है, मीठे जामुनों की बौछार की उम्मीद में। हवा पके हुए फल के वादे और एक वन भोज की खुशमिजाज उम्मीद से भरी है। खुले आसमान के नीचे धूप बेरी के पेड़ की पत्तियों को रंग देती है। हर बेरी एक छोटा सा गहना है। मोजो पेड़ के सामने खड़ा है, उसके होठों पर शरारती मुस्कान है। उसकी आंखें चंचल इरादे से चमक रही हैं। दृश्य का सर्वेक्षण करते हुए सूरज की रोशनी उसके दांतों के किनारों पर पड़ती है। उसके हाव भाव में चंचल चुनौती का संकेत है। वह रुकता है, अपने विचारों को एकत्रित करता है। उसके आसपास का जंगल शांत और उम्मीद से भरा है। जैसे ही वह अपने खेल को गति देने की तैयारी करता है, हवा शांत हो जाती है, प्रत्याशा बढ़ती है। उसकी आंखों में चमक के साथ वह घोषणा करता है, हम चलो एक खेल खेलते हैं। बेरी के पेड़ के प्रचुर पत्तों के नीचे मोजो एक पका हुआ बेरी तोड़ता है, जिसका रंग धूप में हरे रंग के खिलाफ स्पष्ट है। कलाई के चंचल झटके से मोजो बेरी को हवा में उछालता है, जो साफ नीले आकाश के खिलाफ एक लुभावना टुकड़ा है। मोजो की आंखों में चुनौती की चमक चमकती है, क्योंकि वह जामुन को हवा में घूमते हुए देखता है, किसी को भी इसकी उड़ान को रोकने की चुनौती देता है। पकड़ो अगर पकड़ सकते हो, मोजो चिल्लाता है। उसकी आवाज शाखाओं से गूंजती है, ताना और निमंत्रण का मिश्रण। बेरी एक पल के लिए लटकी हुई है, दिन की विशालता में एक छोटा सा लाल गहना। कैमरा बेरी के उतरने का अनुसरण करता है, उस चंचल पीछा का अनुमान लगाते हुए जो निश्चित रूप से होगा। तेज धूप में चीकू के छोटे हाथ एक लुभावनी बेरी की ओर बढ़ते हैं, जो मासूमियत और इच्छा का प्रतीक है। वह मायावी बेरी उसकी उंगलियों से फिसल जाती है। भाग्य का क्रूर मोड़। यह गिरता है, पृथ्वी के मौन स्वरों के खिलाफ एक छोटा जीवंत धब्बा।
बेरी गंदगी में गिरती है, उसकी मिठास अब दूषित हो गई है, जो पहुंच से बाहर है। मोजो की हंसी गूंजती है, हवा में गूंजती है, जो चीकू की शांत निराशा के बिल्कुल विपरीत है। खुले आसमान के नीचे विशालकाय हाथी गुड्डू एक बेरी के पेड़ के पास से गुजरता है। उसकी उपस्थिति ध्यान आकर्षित करती है। गुड्डू अपनी सूंड को ऊंचा उठाता है, एक इशारा जो अधिकार की बात करता है और शायद शरारत का संकेत देता है। उनकी आवाज गहरी और गुंजायमान हवा में गूंजती है, क्योंकि वह एक अदृश्य साथी को संबोधित करता है। मोजो, मजाक ठीक है, लेकिन हर किसी को खाना बांटना चाहिए, गुड्डू कहता है। उसके शब्द सख्ती और सौहार्द के मिश्रण के साथ गूंजते हैं। बेरी का पेड़ इस आदान प्रदान का गवाह है। इसकी शाखाएं धीरे धीरे झूम रही हैं, मानो गुड्डू की न्याय संगत भावना से सहमत हों। सूर्य की रोशनी एक रसीले बेरी के पेड़ के नीचे जमीन पर चमकती है, जिसकी पत्तियां हल्की हवा में सरसराहट करती हैं। हवा पके हुए जामुन की खुशबू से मीठी है, जो उन लोगों के लिए दावत का वादा करती है जो इसमें भाग लेने का साहस करते हैं। मोजो प्रकट होता है। उसकी आंखें प्रत्याशा से चमक रही हैं, क्योंकि वह अपने सामने की प्रचुरता का सर्वेक्षण करता है। एक उदार भावना के साथ मोजो घोषणा करता है, ठीक है, ठीक है, अब हर किसी को कुछ मिलता है। साझा आनंद का वादा हवा में झूलता है, क्योंकि बड़े और छोटे जीव पेड़ की मधुर पेशकश में भाग लेने के लिए इकट्ठा होते हैं। दिन के पूरे प्रकाश में मोजो बेरी के पेड़ के मोटे तने को पकड़ता है। वह अपनी पूरी ताकत से पेड़ को जोर से हिलाता है। हर वहम हवा में गूंजता है। पके हुए जामुनों का झरना गिरता है, जो नीचे जमीन पर एक रंगीन ढेर बनाता है। जीवंत ढेर जमा होता है, जो मोजो के जोरदार हिलने पर दावत का वादा करता है। जामुन के विशाल शाखाओं के नीचे चीकू, गुड्डू और मोजो इकट्ठा होते हैं। उनके चेहरे खुशी से चमक रहे हैं। हवा पके हुए जामुन की मीठी खुशबू से भरी हुई है, जो प्रकृति द्वारा स्वयं बिछाई गई एक दावत है। छोटे हाथ ऊपर उठते हैं, लदे हुए शाखाओं से काले रसीले फल तोड़ते हैं। रस के दाग उनकी उंगलियों पर लगते हैं और वे हर कौर का आनंद लेते हुए मुस्कुराहटें फैलाते हैं। सूर्य की रोशनी पत्तियों से छनकर आती है, जहां गिरी हुई जामुन बैंगनी रंग का कालीन बनाती है। पेड़ों के माध्यम से हंसी गूंजती है, जो शुद्ध, बिना मिलावट वाली खुशी की एक सिम्फनी है। सूर्य का प्रकाश एक जामुन के पेड़ के जीवंत हरे चंदवा से होकर गुजरता है, जो दृश्य को प्रकाश और छाया के बदलते पैटर्न में चित्रित करता है। पके हुए जामुनों से लदी शाखाएं धीरे धीरे झूलती हैं, जो आकाश को लाल और नीले रंग का एक रंगीन उपहार देती हैं। प्रत्येक बेरी एक छोटे से गहने की तरह चमकती है, मिठास के वादे से भरपूर। एक हल्की हवा पत्तियों को सरसराहट करती है। हवा में जामुन की हल्की मीठी खुशबू लिए हुए मोजो प्रकट होता है। उसकी आंखें प्रचुर फसल को देखकर खुशी से चमक रही हैं। खुशी से भरे भाव के साथ मोजो चिल्लाता है, देखो, साझा करना कितना मजेदार है। उसकी आवाज शांत दृश्य में गूंजती है। बड़ी बेरी के पेड़ की चंदवा से धूप छनकर नीचे जमीन पर प्रकाश और छाया का एक मोज़ेक बना रही है। पेड़ के नीचे आकृतियां एकत्रित होती हैं। उनके चेहरे उत्साह से जीवंत होते हैं, क्योंकि वे लदे हुए शाखाओं की ओर ऊपर देखते हैं। समूह से एक सामूहिक उद्घोषणा गूंजती है, प्रत्याशा का एक एकीकृत कोरस, आप सही हैं, मोजो। जैसे ही वे ऊपर जामुन की प्रचुरता काटने की तैयारी करते हैं, हवा साझा उद्देश्य और खुशी की भावना से गूंजती है। प्रत्येक आकृति सुनहरी रोशनी में नहाती हुई प्रतीत होती है, जो प्रकृति के मधुर पुरस्कार के वादे से एकजुट है। घने पेड़ों के बीच से धूप छनकर आती है। जैसे ही मोजो, चीकू और गुड्डू हंसी में फूट पड़ते हैं, उनकी आवाजें जंगल में गूंजती हैं। तीनों दोस्त एक दूसरे का पीछा करते हैं। उनकी चंचल ऊर्जा उनके आसपास की हरी भरी हरियाली को जीवंत कर देती है। गुड्डू गिरता है, जिससे पत्तियों की बौछार हवा में उड़ जाती है। क्योंकि वह झाड़ियों के बीच लुढ़कता है, उसकी हंसी बेरोकटोक जारी रहती है। मोजो और चीकू उसे उठाने के लिए दौड़ते हैं। उनकी आनंदमय दोस्ती जीवंत जंगल को गर्मी और रोशनी से भर देती है। घने चंदवा से धूप छनकर जंगल की जीवंत हरियाली को रोशन करती है। मोजो अनजान हरी भरी जंगल में और गहराई तक जाता है। हवा प्रत्याशा से भरी हुई है।
वह पके हुए विदेशी फलों से लदे एक पेड़ के पास जाता है। उसकी आंखें इच्छा से चमक रही हैं। मोजो को कम ही पता है, एक महत्वपूर्ण सबक उसका इंतजार कर रहा है जो साझा करने की उसकी समझ को बदल देगा। सबसे मीठा फल उन लोगों के लिए नहीं है जो जमाखोरी करते हैं, बल्कि उन लोगों के लिए है जो साझा करते हैं।